मौसम बदलना स्टार्ट होता है और टेंशन स्टार्ट हो जाती है स्नीजिंग की, कि कैसे हम स्नीजिंग को खत्म करें। अस्थमा वाले परेशान हो जाते हैं कि यार अब इस मौसम में तो हमारी हालत खराब होने वाली है। जिन भी लोगों को सीजनल एलर्जी है, साइनस की दिक्कत है या अस्थमा की दिक्कत है और सुबह उठ के छींकें बंद नहीं होती हैं, आपको क्या करना है, 4 दाने काली मिर्च के लेने हैं, उसका पाउडर 1 गिलास गर्म पानी में घोलना है और सुबह उठ के खाली पेट पीना है। कुछ ही दिनों में आपको महसूस होगा कि जो छींके, जो स्नीजिंग एक साथ बार बार आती है, वो सेटल होना स्टार्ट हो गई है।